નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો ઇન્ડિયા ટીવી ત્રણસો પાસઠ ન્યૂઝ ચેનલ આજ રોજ સૈયદપુરા પેટ્રોલ પંપની સામે મેટ્રો મેડિકલ સાર્વજનિક ટ્રસ્ટ દ્વારા એક મેગા રક્તદાન મેડિકલ કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં મુખ્ય અતિથિ નવસર્જન પત્રકાર પ્રદેશ પ્રમુખ હરાજીભાઈ બરૈયા તેમજ સુરત જિલ્લા પ્રમુખ હકીમભાઈ આર પાણા પણ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા તેમજ જેમની દરેક સુરત ખૂણે ચર્ચા થતી હોય ગુજરાત અથવા વિશ્વની અંદર ડેડ બોડીની જેની કોઈ સાર સંભાળ ન લેતું હોય તેના અગ્નિસંસ્કાર કરતા અલીભાઈ તેમના ફાઉન્ડેશન દ્વારા આ એક ભવ્ય મેઘા રક્તદાન મેડિકલ કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું તેમજ લાલ ગેટના પીઆઈ પણ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા નવસર્જનના દરેક પત્રકારો તેમજ દરેક પદ અધિકારીઓ પણ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ કાર્યક્રમમાં લોહી માટે લોકો ઘણીવાર જીવ ગુમાવવો પડે છે અલીભાઈ દ્વારા દરેક સેવા પ્રવૃત્તિ કરવા આવે છે તેમજ તેમના દ્વારા આજે એક મેગા રક્તદાન મેડિકલ કેમ્પનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જોતા રહો ઇન્ડિયા ટીવી ત્રણસો પાસઠ ન્યુઝ ચેનલ आज प्रोग्राम तो था, था। मेट्रो मेडिकल सर्वन ट्रस्ट की तरफ से मेडिकल मेगा मेडिकल रक्तदान और मेडिकल कैम्प और नोट का था आज बहुत सारे हमारा कलकत्ता के लोग मेरे कार्यकर्ता अच्छा से लेके रामपुरा से लेके सैयदपुरा से लेके नागरीवाड़ से लेके सारे हमेरा कलकत्ता वासी जो लोग हैं सब ने मेहनत की है मैं उनको लाख लाख शुक्रिया अदा करता हूँ हम इसी तरह लोगों को फायदा हो लोगों को के लिए हम दौड़ते भक्ते रहते लोगों को फायदा के लिए हम हेल्प करते रहते हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो कोई भी धर्म हमारे में भेदभाव नहीं है हम चाहते सब एकता भाईचारा बन के रहें किसी का भी कुछ भी काम हो उसके लिए हम रात दिन दौड़ते रहते हैं और हम उसको दौड़ने के काम करेंगे हमारा जो टीम है बड़ा से लेके पूरे सूरत शहर में हर एरिया में मेरा टीम काम करता है लोगों को सेवा के लिए ब्लड बैंक कैंप का आयोजन किया गया अगर ब्लड बैंक किसी इंजन को अगर जरूरत हो तो आपको जाता है तो इसके लिए अगर कॉन्टेक्ट करें तो आपको कहाँ से कॉन्टेक्ट करेगा मेरा नंबर तो लोगों के पास बहुत सारे का पास है लोग मुझे कांटेक्ट करते हैं किसी से किसी से जरिए से भी किसी ने कांटेक्ट कर ही लेता है लेकिन जब उसकी ब्लड की जरूरत पड़ते हैं, हम आधी रात में भी उठ के जाके ब्लड बैंक से हम उसको ब्लड दिला देते हैं सामने वाला को काम हो जाता है हम काम हो जाने के बाद हमारा दिल के अंदर सुकून मिलता है आपके द्वारा डेड बॉडी की की भी सेवा जाती है और डेड बॉडी दूसरे राज्यों में पहुंचाई जाती है और लोग आपका संपर्क करें तो कैसे कर सकते हैं मेरा सारे एम्बुलेंस वाला सूरत शहर में सिविल में मेडिकल कॉलेज में एम्बुलेंस वाला के साथ मेरा है किसी भी के भी इमरजेंसी एम्बुलेंस की जरूरत हो डेड बॉडी पहुंचाने के काम हो किसी हॉस्पिटल से डेड बॉडी के अंतिम सेंटर की जरूरत हो लोग मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं और कम बाहर दर में मैं उसको सर्विस देता हूं और जो गरीब है जरूरतमंद है उसको बिल्कुल फ्री में काम करता हूं हिंदू हो चाहे मुसलमान हो उसी तरह उसकी विधि का काम करता हूं और मेरा सूरज से पूरे हिंदुस्तान के अंदर मेरा यूपी बिहार बंगाल उड़ीसा जो भी डेड बॉडी आता है उनके घर तक पहुंचाता हूं स्लाइड से प्लेन से ज्यादा अक्सर काम करता हूं मैं आज के प्रोग्राम में मिला है आ, तो बहुत सारे लोगों को आग के जो है तपस किया है वो साठ लोगों का डेढ़ पचास के आस पास ऐसे हुआ है और ब्लड डोनेशन पचास हुआ है और ऐसे खाली छोटी मोटी एक आम है मेरे फोन के जरिए से ऐसे तेरा हॉस्पिटल से मेरे कॉन्टेक्ट है सूरत शहर में वहाँ कुछ ना कुछ लोगों में हम मदद करते रहते ट्रस्ट के माध्यम से जी थैंक यू